दोस्तों, इस वीडियो में हम बिस्कोडाइन सिरप के बारे में जानकारी लेंगे। इससे जुड़ी कुछ खास बात जो आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, इसे डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा बनाया जाता है और 100 ml सिरप की कीमत मात्र 130 रुपये है। और ये सिरप एम्ब्रोक्सिल, गुफेंसिन और मेंथॉल और टेबुटेलिन का कॉम्बिनेशन के साथ बना हुआ है, जो हमारे गले की जलन को दूर करता है, बलगम को बाहर निकालता है और जो सांस ना लेने की समस्या है उसको भी दूर करता है। गले में जो सांस की नलिका है उसमें सूजन आ जाती है उसको भी दूर करता है और इसके काफ़ी बेहतर परिणाम मिलते हैं। और दोस्तों, इससे जुड़ी खास बात ये है कि ये शुगर फ्री सिरप है। इसको शुगर पेशेंट ले सकते हैं बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के, और इसे खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद किसी भी तरह से आप इसका सेवन कर सकते हैं।